एक और वीडियो आपको दिखा रहा हूँ गाड़ी लोड करते हुए का। देखिए किस प्रकार से इस ब्लॉक को ये मशीन उठा रही है और उस गाड़ी के अंदर लोड करेगी। आपको एक से बढ़कर एक वीडियो में दिखा रहा हूँ, कोई एडिटिंग नहीं इसके अंदर, एकदम ओरिजिनल चीजें जो इस लैंड के अंदर है उनके देखने की लायक चीज दिखा रहा हूँ। आप इन वीडियो को देख करके मशीन भी चलाना सीखना एक अलग चीज है और उसके अंदर ये रखने की टेक्निक ना अलग चीज होती है। तो आप टेक्निक सीख जाओगे भाई साहब इन वीडियो को देख करके, तो आप और अच्छी तरीके से मशीन चलाना सीख सकते हो। केवल मशीन चलाना सीखने से कुछ नहीं होता है, आपको किस प्रकार से ब्लॉकों को उठाना है, किस प्रकार से गाड़ियों के अंदर लोड करना है, किस प्रकार से जमाना है, ये चीज आना बहुत जरूरी है साहब। अब आधी गाड़ी यहाँ से बन जाएगी, ये ब्लॉक पर यहाँ पर आधी गाड़ी यहाँ से बनेगी।
पत्थर का रोग था, इसके अंदर कोई क्रैक थी, इसलिए खुल गया था। आपको लाइव दिखाई दे रही है। भाई लग रही है।